सभी के घर में यूज होने वाला प्रोडक्ट है, सबसे सस्ता और टिकाऊ में भी अच्छा है। सब कोई इसे आसानी से यूज कर सकते हैं। ये होम प्रोडक्ट है, इसे हम अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे कि इस डब्बे में क्या चीज़ है और इसमें क्या क्या सामान आपको साथ में मिलता है। पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे, वीडियो को अंत तक पूरा देखेंगे। इसे हम ऑनलाइन बाय किए हैं। अगर आप चाहते हैं इसे ऑनलाइन ख़रीदना तो इसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से आप इसे डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हैं, घर बैठे मंगा सकते हैं। ये टाटा कंपनी